हाँ हेलो, मेरा नाम विशाल है। थोड़ा सा सामान उठाने की वजह से L1 मतलब इस बैक में L1 और L5 के बीच में थोड़ा सा जर्क बैठ गया, जिससे मैं फॉरवर्ड बेंडिंग नहीं कर पा रहा था और अभी भी नहीं हो रहा है, और बैकवर्ड बेंडिंग में थोड़ा सा पेन हो रहा है मुझे। तो अभी सर जी के पास आया हूँ मैं उनकी हेल्प लेने के लिए। अभी यहाँ चमत्कार होने वाला है, वो देखना चाहता हूँ। चलो फ्रेश हो जाइए। यहाँ पेन है? हाँ। ब्रीथ आउट कीजिए, ब्रीथ आउट। आया आवाज? चलो एक साइड पे सो जाइए। पैर सीधा करो, वो भी सीधा करो, ये इधर रखो, इसको इधर, गर्दन ऐसे रखना है और बॉडी लूज छोड़ना है। थोड़ा नीचे लो, तू नीचे लो ना। ब्रीथ आउट करो, बॉडी लूज छोड़ो, इधर देखो, आंखें खुली रखो और बस चलो ये साइड हो जाओ। उनके साथ भी हो गया। इधर चलो, बॉडी एकदम लूज। चलो गर्दन की बाजू करो, हाथ बाहर पे लो, ढीला कर, नीचे करो, पैर नीचे करो। यस, चलो उल्टे सो जाओ, मशीन दो, हाथ पीछे लो, कॉपी पेन है इधर? नहीं है, बैठो, देखो बैंड होके देखो, देख के देखो, हो जाओ बैंड नीचे पूरा। जो चीज नहीं होती अभी हो सकती है, बिल्कुल पेन नहीं है। एकदम परफेक्ट हो चुका है। चलो, थैंक यू सर। अबे कैसा लगा ये ट्रीटमेंट? काफ़ी अच्छा लग रहा है सर। इसको कायरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट है। जी बिल्कुल सर। और अभी कोई भी डिश लगी है तो कोई भी मेडिसिन बिगर ये चीज़ हो सकती है। बिल्कुल।